بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد قال المصنف رحمه الله ثم إن كان اسما يصح جعله لمن تصب عنه جاز أن يكون له ولمتعلقه وإلا فهو لمتعلقه فيطابق فيهما ما قصد إلا إذا كان جنسا إلا أن تقصد الأنواع وإن كانت صفة كانت له وطبقه واحتملت الحال. پھر اگر وہ تمیز یعنی تمیز کی دوسری قسم ایسا اسم ہو جس کو منتصب عنہ کے لیے قرار دینا صحیح ہو تو جائز ہے کہ وہ تمیز کبھی منتصب عنہ کے لیے ہو اور کبھی اسے تعلق رکھنے والی چیز کے لیے ہو. وَإِلَّا فَهُوَ لِمُتَعَلِّقِهِ وَرْنَا یعنی اگر اس کو منتصب عنہ کے لیے قرار دینا درست نہ ہو تو وہ تمیز منتصب عنہ سے تعلق رکھنے والی چیز کے لیے ہوگی. پس تمیز دونوں صورتوں میں اس کے مطابق آئے گی جس کا قصد کیا جائے، مگر جبکہ تمیز جنس ہو تو مفرد آئے گی. ہاں مگر یہ کہ انواع کا قصد کیا جائے تو تثنیہ جمع آئے گی. اور اگر وہ تمیز صفت ہو وَإِن كَانَ صِفَةً كَانَتْ لَهُ وَتَبِقَهُ وَاحْتَمَلَتِ الْحَالِ اور اگر وہ تمیز صفت ہو تو وہ صفت اس منتصب عنہ ہی کے لیے ہوگی اور اسی کے مطابق ہوگی اور وہ صفت حال کا احتمال رکھے گی. طلبہ عزیز، یہاں سے صاحب کافیہ تمیز سے متعلق ایک مسئلہ بیان فرما رہے ہیں کہ کون سی تمیز منتصب عنہ کے لیے ہوگی اور کون سی اس کے متعلق کے لیے ہوگی. منتصب عنہ سے مراد ممیز ہے، ممیز لمن تصب عنہ، تو منتصب عنہ سے مراد کون ہے؟ ممیز ہے. بہرحال تو کون سی تمیز ممیز کے لیے ہوگی اور کون سی تمیز اس کے متعلق کے لیے ہوگی، اس کی تفصیل یہ ہے کہ اگر تمیز ایسا اسم ہو جس کو منتصب عنہ ممیز کے لیے قرار دینا درست ہو، یعنی جس کا حمل ممیز پر ہو سکتا ہو، یعنی وہ ایسا اسم ہو کہ ممیز کے لیے خبر بن سکتا ہو، تو اس کو ممیز اور اس کے متعلق دونوں کے لیے تمیز بنانا درست ہے. جیسے مثال سے سمجھیے، بات اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گی. طاب زید ابن، یہ ایک مثال ہے. اس مثال میں ابن تمیز ہے اور اس کا حمل ممیز پر صحیح ہے. حمل صحیح ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ممیز یہاں پر زید ہے، تو زید کی خبر بنانا درست ہے. لہذا اس طرح آپ کہہ سکتے ہیں زید ابن، زید باپ ہیں. تو جب تمیز ایسی چیز ہو جس کو ممیز کی خبر بنانا صحیح ہو، تو اس صورت میں وہ ممیز کی بھی ہو سکتی ہے اور ممیز سے متعلق کی بھی ہو سکتی ہے. لہذا اس مثال میں طاب زید ابن، یہ خود ممیز کی بھی ہو سکتی ہے، یعنی ابن تمیز زید کی بھی ہو سکتی ہے اور اس سے تعلق رکھنے والی چیز کی بھی ہو سکتی ہے. لہذا اگر کبھی تمیز کو ممیز کے لیے قرار دیا جائے، یعنی خود زید کے لیے قرار دیا جائے، تو اس صورت میں ترجمہ یہ ہوگا کہ زید خود باپ ہونے کے اعتبار سے اچھا ہے، یعنی وہ اچھا باپ ہیں. اور اگر کبھی ابن تمیز کو ممیز کے متعلق کے لیے قرار دیا جائے، تو اس صورت میں ترجمہ ہوگا طاب زید ابن کا، زید اچھا ہے اس اعتبار سے کہ اس کا باپ، یعنی اس کا باپ اچھا ہے. تو یہاں پر تمیز زید کی نہیں ہے، تمیز
उसके मुतालिक की है, उसके अब्बू की है। इस सूरत में तमीज़ का ताल्लुक जैद से नहीं हुआ बल्कि उसके बाप से हुआ। गरज ऐसी सूरत में अबन को दोनों के लिए तमीज़ करार दिया जा सकता है। कब? जबकि तमीज़ ऐसा इस्म हो कि उसको मुमय्यिज़ के लिए खबर बनाना दुरुस्त हो। और अगर कभी तमीज़ ऐसा इस्म हो कि उसको मुमय्यिज़ के लिए खबर बनाना दुरुस्त ना हो तो फिर उस सूरत में वो तमीज़ सिर्फ मुमय्यिज़ के मुतालिक की होगी, मुमय्यिज़ के लिए नहीं होगी। जैसे एक मिसाल है, ताबा ज़ैदुन इल्मन, ज़ैद अच्छा है इल्म के एतबार से। तो यहाँ पर इल्मन ये तमीज़ है, इसको मुमय्यिज़ के लिए करार देना मुमय्यिज़ पर इसका हमल दुरुस्त नहीं है। यानी इल्म को ज़ैद की खबर बनाना दुरुस्त नहीं है। इस तरह नहीं कह सकते ज़ैदुन इल्मुन, ज़ैद इल्म है, इस तरह नहीं कह सकते। तो जब उसका हमल दुरुस्त नहीं है तो अब ये मुमय्यिज़ की नहीं होगी बल्कि उससे मुताल्लिक की होगी। यानी ज़ैद का इल्म अच्छा है, ज़ैद इल्म अच्छा है, ये नहीं, ज़ैद का इल्म अच्छा है। तो जब तमीज़ मुमय्यिज़ के लिए करार देना दुरुस्त हो तो वो मुमय्यिज़ की भी हो सकती है और उसके मुताल्लिक की भी हो सकती है। और उसके लिए करार देना उसका हमल दुरुस्त ना हो, उसको खबर ना बना सकते हो, तो फिर वो उसके मुताल्लिक ही होगी। अब आगे मुसन्निफ़ ने इन दोनों सूरतों का हुक्म बयान किया है और कहा है फ़युताबिकु फ़ीहिमा मा क़ुसिदा। इन दोनों सूरतों में, कौन सी दोनों सूरतों में? यानि तमीज़ तो मुमय्यिज़ की हो और उसके मुताल्लिक दोनों की हो, या सिर्फ मुमय्यिज़ के मुताल्लिक से हो, तो तमीज़ मकसद के मुताबिक लाई जाएगी दोनों सूरतों में। चाहे तमीज़ को मुमय्यिज़ और उसके मुताल्लिक दोनों के लिए करार दिया जाए या सिर्फ उसके मुताल्लिक के लिए, तो इन दोनों सूरतों में तमीज़ मकसद के मुताबिक लाई जाएगी। अगर वाहिद का कस्द है तो वाहिद, तस्निया जमा का कस्द है तो तस्निया जमा लाई जाएगी। खा मुमय्यिज़ के साथ मुताबकत की रियायत की वजह से ऐसा मकसूद हो या ख़ुद लफ्ज़ तमीज़ ही में वाहिद तस्निया जमा मुराद होने की वजह से हो। मतलब क्या है कि जैसे मिसाल के तौर पर समझे, ताब ज़ैदुन अबन, ज़ैद अच्छा बाप है। ताब ज़ैदान अबवैन, दो ज़ैद अच्छे बाप हैं। ताब ज़ैदुन अब आबान, बहुत सारे ज़ैद अच्छे बाप हैं। अब इसमें देखिए, तमीज़ वाहिद तस्निया जमा जो लाई गई है ये मुमय्यिज़ की मुताबकत की रियायत के साथ लाई गई, इसलिए कि दो ज़ैद हैं इसलिए अबोइन का, बहुत सारे ज़ैद हैं तो उसको आबा कहाँ, तो मुमय्यिज़ के मुताबिक इसको लाए। या फिर ख़ुद तमीज़ ही के अंदर वाहदत तस्निया जमा मुराद हो, जैसे मिसाल के तौर पर ज़ैद का अगर उसी बाप अच्छा है आपको ये बताना है तो आप कहेंगे ताब ज़ैदुन अबन, और अगर आपको ये कहना है कि उसके वालिदैन अच्छे हैं आप कहीं ताब ज़ैदुन अबवैन। इस तरीके से आपको कहना है उसके बाप दादा अच्छे हैं तो आप कहेंगे ताब ज़ैदुन आबान। तो यहाँ तमीज़ को वाहिद तस्निया और जमा जो लाई गई है वो मुंतसब अनहू यानी मुमय्यिज़ के लिए एतबार से नहीं है बल्कि खुद तमीज़ की वाहदत तस्निया जमा के कस्द से लाई गई है। आगे मुसन्निफ़ ने इल्ला इज़ा काना जिन्सन यहाँ से फरमा रहे हैं कि अगर तमीज़ जिन्स हो जिसका इतलाक क़लील और कसीर सब पर होता हो तो ऐसी सूरत में अगरचे तमीज़ का तस्निया जमा लाना मकसूद हो तब भी उसको मुफरद लाएंगे, क्योंकि जब उसका इतलाक क़लील कसीर सब पर होता है तो तस्निया जमा लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे मिसाल के तौर पर ताब ज़ैदुन इल्मन, अब दो ज़ैद के बारे में कहना हो ताब ज़ैदान इल्मन, बहुत सारे ज़ैद के बारे में कहना हो ताब ज़ैदून इल्मन, यहाँ पर हर जगह इल्म को मुफरद लाया गया, इसलिए कि यहाँ इल्म तमीज़ ये जिन्स है, क़लील कसीर सब पर इसका इतलाक होता है।
हाँ अलबत्ता तमीज के जिंस होने की सूरत में अगर उसके अनवा का इरादा किया गया हो तो उस सूरत में फिर तमीज को तस्निया जमा ला सकते हैं जिंस की सूरत में भी, जैसे ताब ज़ैदुन इल्मैन, दो इल्म के एतबार से ज़ैद अच्छा है, दुनियावी उखरवी दोनों इल्म के एतबार से ज़ैद अच्छा है। या इसी तरीके से ताब ज़ैदान इल्मैन, दो ज़ैद दो इल्म के एतबार से अच्छे हैं। आगे मुसन्निफ़ फरमाते हैं व इन काना सिफतन, और अगर तमीज़ सिफत हो यानी इसमें फ़ाइल इसमें मफ़ूल सिफत मुशब्बा इसमें तफ़ज़ील वगैरह, तो वो तमीज़ मुंतसब अनहु ही के लिए होगी यानी मुमय्यज़ ही की सिफत होगी ना कि उसके मुताल्लिक़ ही। उसकी वजह यह है कि सिफत मौसूब का तकाजा करती है और मज़कूर को मौसूब बनाना बेहतर है, लिहाजा जब कोई कहे ताब ज़ैदुन वालिदन तो खुद ज़ैद ही का वालिद होना मुराद होगा, ज़ैद के अब्बू यहाँ पर मुराद नहीं होंगे, खुद ज़ैद अच्छा वालिद है, खुद ज़ैद अच्छा बाप है, क्योंकि वालिदन सिफत का सिगा है और मौसूब को जाता है और मौसूब का मज़कूर होना ये औला और बेहतर है, बरखिलाफ़ अबन के कि उसमें दोनों एहतमाल थे। अब आगे मुसन्निफ़ फरमाते हैं कि इस सूरत में जब तमीज़ सिफत का सिगा हो तो उस सूरत में तमीज़ मुफरत तस्निया जमा तज़कीर तानीस में मुमय्यज़ के मुताबिक होगी, क्योंकि मौसूफ सिफत के दरमियान मुताबकत ज़रूरी है। हाँ एक बात मुसन्निफ़ और बयान करते हैं कि वो सिफत हाल का भी एहतमाल रखेगी, क्योंकि हाल बनाने की सूरत में भी माना दुरुस्त हो जाता है, ताब ज़ैदुन फारिसन या ताब ज़ैदुन वालिदन, ज़ैद अच्छा है दरा हालांकि वो वालिद है, ज़ैद अच्छा है दरा हालांकि वो सेशवार है। यहाँ पर एक बात समझिए कि मुमय्यज़ को मुंतसब अनहु हमने बयान किया और मुसन्निफ़ ने वही ताबीर इख्तियार की थी, इसी वजह से हमने उसको मुंतसब अनहु कहा, मुमय्यज़ को लिमन दुसिब अनहु मुंतसब अनहु, तो मुंतसब अनहु जैसे कि हमने बताया कि मुमय्यज़ को कहा जाता है, क्यों, इसलिए कि इंतसबा के माना खड़ा होना और अनहु उसकी जानिब से यानी मुमय्यज़ की जानिब से तमीज़ खड़ी होती है तो उसके इबहाम को दूर करती है, इसलिए मुमय्यज़ को मुंतसब अनहु कहते हैं कि तमीज़ उसकी तरफ से खड़ी होती है, तो मुंतसब अनहु जिसकी तरफ से खड़ा हुआ जाए, अब किसकी तरफ से खड़ा हुआ जाता है, तमीज़ खड़ी होती है इबहाम को दूर करने के लिए मुमय्यज़ की तरफ से, लिहाजा मुमय्यज़ ये मुंतसब अनहु हुआ जिसका दूसरा नाम मुमय्यज़ है। ولا يتقدم التمييز على عامله والاصح الا يتقدم على الفعل خلافا للمازني والمبرد, اور اگر تمیز اور تمیز اپنے عامل پر مقدم نہیں ہوتی, اور زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ تمیز فعل پر بھی مقدم نہیں ہوتی برخلاف امام مازنی اور مبرد کی۔ یہاں سے مصنف ایک قاعدہ بیان کر رہے ہیں, कायदा यह है कि तमीज़ अपने आमिल से पहले नहीं आ सकती, जबकि उसका आमिल इसमें ताम हो, इस पर तमाम उलमाए नुहात का इस पर इत्तेफाक है, लिहाजा इशरून दिरहमन इंदी रतलुन ज़ैतन, यहाँ पर आप तमीज़ को उसके आमिल इशरून या रतलुन पर मुकदम नहीं कर सकते, लिहाजा दिरहमन इशरून ज़ैतन रतलुन ये कहना दुरुस्त ना होगा, क्योंकि इन सूरतों में तमीज़ का आमिल इशरून और रतलुन है जो इसमें जामिद है, और इसमें जामिद आमिल ज़ईफ़ है क्योंकि उसकी मुशाबहत फ़ेल के साथ कमज़ोर है, लिहाजा वो अपने माकबल में अमल नहीं कर सकता। लेकिन इस तकरीर से
اور ہماری اس تشریح سے یہ وہم پیدا ہوتا ہے کہ اگر اس کا عامل فعل ہوگا تو چونکہ وہ عامل قوی ہے لہذا تمیز اس سے پہلے آ سکتی ہے۔ مصنف نے اسی وہم کو دور کرنے کے لیے فرمایا زیادہ صحیح مذہب یہ ہے کہ تمیز فعل پر بھی مقدم نہیں ہو سکتی، کیونکہ تمیز در حقیقت فاعل ہے۔ اصل میں طاب زید ابن طاب ابو زید ہے اور فاعل فعل پر مقدم نہیں ہو سکتا، لہذا یہ بھی فعل پر مقدم نہ ہوگی۔ ہاں البتہ اس میں اختلاف ہے امام مازنی امام مبرد کا، ابو عثمان بکر المازنی جن کا نام آپ نے سنا ہوگا کہ صرف کے مدون اول کے نام سے ان کو یاد کیا جاتا ہے، اور زیادہ صحیح بات یہ ہے مفتی رفیع عثمانی صاحب دامت برکاتہم کی تحقیق کے مطابق کہ مدون اول ابو عثمان بکر المازنی نہیں بلکہ امام ابو حنیفہ ہے۔ خیر بہرحال تو وہاں پر آپ نے صرف کے تحقیق میں آپ نے یہ سنا ہوگا پڑھا ہوگا کہ ابو عثمان بکر المازنی، تو امام مازنی سے وہی مراد ہے اور مبرد یہ ان کے شاگرد ہیں۔ یہ دونوں حضرات کہتے ہیں کہ یہ دوسری صورت میں جب کہ عامل فعل ہو تو تمیز کو مقدم کرنا جائز ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ تمیز اگرچہ فاعل ہے مگر منصوب ہونے کی وجہ سے اس کی فاعلیت باقی نہیں رہی، اور فعل عامل قوی ہے اس لیے وہ تمیز سے پہلے آ سکتی ہے، تمیز پہلے آ سکتی ہے۔ امید ہے کہ آج کا یہ درس آپ اچھی طرح سمجھ چکے ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو علم نافع عطا فرمائے۔ صلی اللہ تعالی علی خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔